फ्रेंड्स, नमस्ते। मेरा नाम श्रेया है। मैं एक 3 ईयर ओल्ड बेबी की मदर हूँ। मैं अपने ब्लॉग्स में आपसे स्पीच एंड हियरिंग प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करूँगी। मेरा आज का टॉपिक है हियरिंग लॉस, हाउ टू आइडेंटिफाई हियरिंग लॉस इन आवर चिल्ड्रन, यंगस्टर एंड ओल्ड एज पीपल। यंगस्टर एंड ओल्ड एज पीपल को के हियरिंग लॉस की आइडेंटिफिकेशन ईजिली की जा सकती है। वो हमें बता देते हैं कि हमें कौन सी बातें सुनाई दे रही है या फिर नहीं सुनाई दे रही है। लेकिन बच्चों में ये प्रॉब्लम है, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो गाइस, सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहूँगी कि अगर हमारे फैमिली हिस्ट्री में किसी को हियरिंग लॉस है, लाइक बच्चे के मदर फादर को या फिर दादा दादी को या फिर नाना नानी को, किसी को भी ऐसी कोई प्रॉब्लम है, तो हमें अपने बच्चों को लेकर के अलर्ट रहना चाहिए। एक अच्छे ENT से कांटेक्ट करके एक छोटा सा टेस्ट होता है OAE टेस्ट होता है एक, जिसे करवा लेना चाहिए। इसमें ज़्यादा खर्च भी नहीं आता, 1000 रुपये के आसपास का ये खर्च होता है। इससे हमें ये पता चल जाएगा कि मेरे बच्चे को अच्छे से सुनाई दे रहा है या नहीं दे रहा है, ताकि हम समय पे उसका ट्रीटमेंट करा सकें अगर प्रॉब्लम है तो। और अगर नहीं है तो इससे अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती है। अगर किसी फैमिली में ये हिस्ट्री नहीं है, उसके बाद भी बच्चा 1 ईयर की एज तक कुछ नहीं बोल पा रहा, लाइक फर्स्ट साउंड आ मा पा हा दे दो मामा पापा ये नहीं बोल पा रहा है, तो बच्चे में प्रॉब्लम है। क्योंकि बच्चा 1 मंथ कहूँ या फिर बाय बर्थ से 1 ईयर एज तक सुनता है, और सुनते सुनते ही उसमें से कुछ बातें वो बोलना स्टार्ट करता है। ये बातें हम उसे सिखाते नहीं हैं, लेकिन आ दा ये सब वो खुद ही बोलने लगता है। तो इस बात को नज़रअंदाज ना करें कि बच्चा नहीं बोल रहा है तो वो खेल में लगा हुआ है। तब वो ये खेल वाली बात तो एक बार हो सकती है, 2 बार हो सकती है, बार बार नहीं हो सकती है। इस चीज़ का टेस्ट करें कि बच्चे को सुनने में प्रॉब्लम तो नहीं है, कहीं वो सुन नहीं रहा इस कारण तो नहीं बोल पा रहा। तो उसके लिए अपने घर में ही कुछ टेस्ट कर लें, लाइक बच्चों के सॉफ्ट टॉयज़ को बजाएं, साउंड वाले जो टॉयज़ आते हैं उसका यूज करें, बर्तनों को बजाएं, मंदिर की जो घंटियाँ होती है उसका यूज करें। इन चीज़ों को यूज़ करके हम ये देख सकते हैं कि बच्चा उन साउंड पे रिएक्ट करता है कि नहीं। बच्चा जब सोया रहता है तो उसके पीछे कुछ आवाज़ें करें, डमरू बजाएं, इन सब बातों से हमें ये पता चल जाता है कि हाँ, मेरा बच्चा सुन रहा है कि नहीं सुन रहा है। अगर उसके बाद भी हमें थोड़ा सा भी डाउट होता है तो एक बार अपने ENT से, किसी अच्छे ENT से, पीडियाट्रिक्स के सजेशन लेकर के किसी अच्छे ENT से कांटेक्ट करें। वो हमें सही सलाह देगा कि हमें क्या करना चाहिए। गाइस, पैसे तो लगते हैं, लेकिन अगर हम समय पे अपने बच्चे को ट्रीटमेंट कराते हैं तो ये हमारे बच्चे के लिए अच्छा होता है, उसके फ्यूचर के लिए ये बहुत अच्छा होता है। मैं अपने ब्लॉग्स में आपसे ये शेयर करूँगी, अपने अगले ब्लॉग्स में, कि मैंने अपने बच्चे का हियरिंग टेस्ट कैसे करवाया था और मुझे कैसे पता चला था कि मेरे बच्चे को हियरिंग प्रॉब्लम है, क्योंकि मैंने 6 मंथ की एज में ही इसे हियरिंग एड्स लगा दिया था। तो गाइज़, अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ शेयर विथ अदर्स, बिकॉज इट मे बी हेल्प समवन नीडी। थैंक यू।